शेर साहब लग गए हैं अपने डुअल डेकर के कंप्लीट करने में। दिखाइएगा, चलिए ठीक है, तीनों में चेक कर लीजिए। ठीक है, चलिए। तो ये है हमारा परफेक्ट रिपोर्ट। है शॉटिंग? है ना शॉटिंग? है ना शॉटिंग? जीरो नहीं हो रहा है? हीरो बन गए? अरे बाबा आप हीरो बने, शॉटिंग नहीं ना आया? कंफर्म है ना? चलो रैम बैठा दो। अब जो है रैम बैठाने का तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट में डालेंगे क्या रिपोर्ट है, क्या चांस रखें? मालिक जाने यार, कैसा लग रहा है? घूमिए जरा। ठीक ठाक लग रहा है, अभी ठीक ठाक लग रहा है। आगे देखते हैं क्या होता है, लेकिन छोड़ेंगे नहीं हम जब तक सेट खड़ा नहीं होगा, क्योंकि खड़ा करके दिखाए हैं।